हेलो दोस्तों ये एंटॉर्क BS6 है मेरे पास में। और इसमें क्या है, इस गाड़ी का हुआ था एक्सीडेंट। गैपिंग बहुत कम है इसके अंदर यहाँ पे। और जब कवर सभी लग जाएंगे इसके सीट के नीचे वाले तो और भी गैपिंग कम हो जाएगी। आप देख सकते हो आजकल कंपनियाँ ऐसे चेचिस दे रही है कि हल्की सी टक्कर लगने पे पूरे बैंड हो जाते हैं। आप देख सकते हो वो निशान पड़ा हुआ है, ऊपर से कहीं बैंड नज़र नहीं आ रहा है। बाकी सामने से टक्कर लगी थी। कस्टमर का कहना है मैंने इसको जैक से सीधा कराया है, वरना और ज़्यादा बैंड थी ये। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करें। थैंक यू।